अस्सलाम वालेकुम जी। ये जनाब सुजुकी GT 110 का टायर जो पिछला है ये बिल्कुल फारिग हो गया है। इसकी आए दिन इसकी ट्यूब में पंचर हो जाते थे और पंचर भी इसके ऐसे होते थे कि कोई कील वगैरह नहीं लगती थी, ना कोई कांटा लगता था। बस ये टायर का ही कोई होता था मसला, इसकी वजह से हवा कम होती थी तो सारा ऐसा करता था। अभी इसके अंदर जो टायर इसका कंपनी ने डाल के दिया था वो 275/17 का है। मैं आपको नंबर दिखाता हूँ, उसका नंबर है ये देखिए, ये देखें इसका ये नंबर है, ये इसका जो ओरिजिनल 275/17 का, और ये पैंथर का। अब इसको चेंज करने लगे हैं हम। चेंज करने के बाद इसमें हम 125 का जो पिछला टायर होता है वो डलवाने लगे हैं। 125 के टायर का नंबर है 30017। वो इससे थोड़ा बड़ा टायर है। एक मोटर मैंने भी इसका काम करवाया था। ये इसका 125 का डलवाने लगे हैं जी हम। बंदे नाल ये टायरां दी गल कर रहे हैं। कोशिश करे ना चीज लभ जावे ना लेके रख ले, लेकिन अगू होवे ना हिसाब किताब वाले। फिर रेग माल लगाने की ज़रूरत नहीं है, रेग चेक कर लो जो ज़रूरत है, थोड़ा सा रेग माल मार। ये ऊपर वाला टायर इसका नया है जी, जब हम डलवाने लगे हैं 125 का, और ये इसका पहले वाला टायर है। किस तरफ लोड कर रहे हैं? ਇਹਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਦਾ ਨੰਬਰ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ट्यूब ਦਾ? ਇਹ ट्यूब तो ਮੈਨੂੰ हल्की लगती है। ਇਹ ਨੰਬਰ नहीं ये पैंथर दी है ट्यूब। हाँ पैंथर है, जेन्युइन ट्यूब है। ठीक है। ये इसको थोड़ा ऑयल लगा के फिर इसको फिट करेंगे टायर को रिम में। यहाँ पे इसको ऑयल लगेगा जी। पेंट वगैरह का ना पुराना टायर है ना, वो है नंबर सही है। हाँ जी ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਟਾਇਰਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵਿੱਚ सर देगा काम बढ़ जाएगा। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ कितनी पाउंड हवा होती है जी 125 टायर से? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ 50-55। ਇਸ ਉੱਤੇ ਨਾ उससे ज़्यादा अपना नाल ज़्यादती करनी। चलो हम चले, हम जाए। स्टार्टिंग है जी। अब इसका टायर चेंज हो गया, अब इसको फिट करने लगे हैं जी इसके अंदर।